राम राम जी मेरे सारे छोटे बड़े भाइयों को, आपका स्वागत है हमारे एक और नए व्लॉग में। तो भाई आज का जो व्लॉग है बहुत ज़्यादा खतरनाक और मज़ेदार होने वाला है, क्योंकि आज होने वाली है टू चैन। आज टू चैन बाइकों की नहीं होने की भाई, आज होगी टू चैन ट्रैक्टर की। तो अभी चलता हूँ बाहर, दिखाता हूँ टू चैन। तो भाई पहुंच गए हैं जहाँ टोचन होगा। एक अर्जुन है, एक महिंद्रा है और एक है न्यूलैंड। तो पहला टोचन होगा अर्जुन का और न्यूलैंड का। उजारा न्यूलैंड अब गया। और न्यूलैंड और अर्जुन का होगा पहला। वो काट ला तो खड़ा कर दिया महेंद्र ने। भाई ट्रैक्टर लगा दे दोनों बराबर में। चक्कर तो लैंड का तो बोल रहे हैं तो कितना इंजन। बस भाई कम से कम 100 मीटर। भाई अर्जुन खिंच गया। अब ना खिंच रहा चलो झटके मार रहा पूरे दबा के, उठ के ट्रैक्टर रख गया था। टू चैन खुल गई भाई, टू चैन खुल गई। सड़क पे ले रहे हैं अभी, सड़क पे। तो अभी सड़क पे ले रहे हैं भाई। इससे बने की मार दे बना। वो तो घाने लंबा ले गया। तो बांध रहे हैं भाई दोबारा। ड्राइवर भी चेंज है की बार। फिर ले गया भाई खींच के जहाँ पहले ले गया था। इधर हो किनारा।
भाई होना रोक रहा है। रोक ना रहा, रोक ले। क्या कर रहा है? तो भाई अब कर तो बहुत लंबा लिया है खींच का, वहीं से लेकर ना खींचता हुआ रोक किनारा से हो। पूरा हंगा लगवा रहा ट्रैक्टर से। तो भाई खच्चे खच्चे ले जा रहा है, यहाँ रोक रहा, पूरा गुस्से में है इस टाइम। रोक ले। टू चैन खोलने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन ये रोक ना रहा। मैं टू चैन खुल रही यार, रुकवा रहे रुक ना रहा, लेकिन ये अब रोका रहा है। अरे क्या जी मती सादर ने हमें थका दिया वहां से ला रहा था वहां, और वहां तो भाई खड़ी वहां। हाँ सही नहीं सनिया। तो भाई टू चैन हो गई है, ट्रैक्टर घर चले गई है, हम भी बाइक हटते हैं और चलते हैं घर। बहुत गर्मी लग रही है, सादर ने वहां तक भगाया इतनी दूर तक, वहां से खींच के ले गया था एंड तक ही, यहाँ का रोड एंड है। खड़ी अपनी बाइक चले गए चलते हैं। पहुंच गया हूँ घर, बाइक कर दी खड़ी, अब चलते हैं ऊपर। तो भाई पहुंच गया हूँ घर। टू चैन थी अर्जुन की और न्यूलैंड की, महेंद्रा ने करी नहीं, महेंद्रा ने कर दी मना। तो और 2 बार टू चैन हुई, दोनों बार अर्जुन हार गया है। एक बार तो अर्जुन को भाई बहुत लंबा खींच के ले गया वो भानु अपने न्यूलैंड से, बहुत ही ज़्यादा लंबा, कम से कम 800-900 मीटर खींच के ले गया भाई उसे एंड तक ही, रोका ही नहीं। लड़ाई होने से बची है उन दोनों की। और अर्जुन ऐसा कम ताकत का ट्रैक्टर नहीं है, अर्जुन में खूब ताकत है।
या थोड़ी बहुत ड्राइवर की बात होगी या फिर थोड़ा जो भी बात होगी भाई, अर्जुन हार चुका है। फिर कभी होगा मुकाबला, देखते हैं। न्यूलैंड ही है, अर्जुन ही है। वैसे ट्रैक्टर दोनों बराबर की टक्कर दी है, तो